आज का केक डेकोरेशन ना आपको बहुत पसंद आने वाला है, क्योंकि मेरे पास फिर से एक ऐसा ऑर्डर आया है जिसमें कस्टमर ने साफ साफ कहा है कि उन्हें बेकरी जैसा केक डेकोरेशन चाहिए। तो मैंने कोशिश तो पूरी की है। अभी आप सब कमेंट करके बताएंगे, तभी मुझे पता चलेगा मैं कर पाई हूँ या नहीं। तो प्लीज कमेंट करके जरूर बताइएगा। और आप सबका बहुत पूछा जाने वाला एक क्वेश्चन, दीदी आप फेस रिवील कब करोगे, उसका आंसर मैंने अपने कल वाले शॉर्ट्स पर दे दिया है सिल्वर प्ले बटन के अनबॉक्सिंग के साथ। तो प्लीज कल वाला शॉर्ट्स नहीं देखा है तो लिंक पिन कमेंट डिस्क्रिप्शन दोनों पर है, उसे